चिड़िया रानी उड़ उड़ जाए, नीला नीला आसमान, टिंका तिनका चुनती जाए, बनाए अपना प्यारा मकान। चिप चिप चिड़िया गाए, अपना घोंसला सजाए, छोटे छोटे बच्चे आए, मम्मी पापा मुस्काए। पेड़ के ऊपर घोंसला प्यारा हवा में झूम झूम जाए, मम्मी चिड़िया दाना लाए, पापा पानी पिलाए। चिप चिप चिड़िया गाए, बेबी बर्ड्स खुश हो जाए, बिना खाके फुदक फुदक सब मिल कर मुस्कुराए। एक बेबी बोले चिप चिप मुझे भी उड़ना है, मम्मी बोले रुक जा बेटा पहले सीखना है। चिड़िया रानी का प्यारा परिवार सब रहते हैं मिलजुल कर, घोंसला प्यार और बच्चों की हंसी बनाए दुनिया सुंदर। प्लीज लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर शेयर।